क्या आप चाहते हैं ऐसा चौखट और जंगला जो दिखने में शानदार और मजबूती में बेमिसाल हो? तो आइए वर्मा वेल्डिंग वर्क्स, रोहतक। यहाँ मिलते हैं पाउडर कोटिंग वाले प्रीमियम चौखट और जंगले जो लंबे समय तक जंग और मौसम के प्रभाव से सुरक्षित रहते हैं। आधुनिक डिजाइन, बेहतरीन फिनिश और ग्राहकों का अटूट विश्वास, यही हमारी पहचान है। अभी कॉल करें 8708685139 पर। 558/2 बरसी नगर, जीम चौक, रोहतक। वर्मा वेल्डिंग वर्क्स आपके सपनों के घर को दे नई पहचान।